ट्रैक्टर वर्सेस मॉन्स्टर। मैं हूँ ट्रैक्टर और मैं हूँ मॉन्स्टर। मुझे पसंद करते हो तो लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो करो, और मुझे पसंद करते हो तो भी लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो करो। तो चलो देखते हैं कि कौन जीतेगा। हाँ चलो देख लेते हैं, लेट्स गो। मेरा शुरुआत इंडिया में हुआ था और मेरा शुरुआत अमेरिका में हुआ था। मेरा जन्म तो 1959 में हुआ था और तुम्हारा, अरे भाई तुम तो मुझसे बहुत पहले आ गए थे। मेरा जन्म तो 1989 में हुआ था। मेरा इंजन 2730 सीसी का होता है जो 130 bhp का पावर देता है, और मेरा इंजन तो 4757 सीसी का होता है जो 1500 bhp का पावर देता है। मेरा प्राइस 3 से 5 लाख रुपए है। तो क्या हुआ, मेरा प्राइस तो 1 करोड़ रुपए है। तो वैसे आपका फेवरेट क्या है, कमेंट कीजिए।